अपने पास में टाटा टीगोर है और इसका बेल्ट जो है अल्टरनेटर वाले उसको मैं रिप्लेस करने वाला हूँ। ये देख रहे हो, तो बेल्ट आप किस तरह से रिप्लेस करोगे ये भी मैं दिखा देता हूँ। और पूरी बेल्ट की जो रिप्लेस की प्रोसेस है कैसे करनी चाहिए बड़े आसान तरीक़ा से, इसके बारे में भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये अपनी बेल्ट जो है लगी हुई है यहाँ पे, ये देख रहे हो बेल्ट, ये बेल्ट आप देख रहे हो किस तरह से लगी हुई है। तो ये बेल्ट को रिप्लेस करने का क्या प्रोसेस है और किस तरह से करूँगा ये मैं दिखा देता हूँ। आप भी चाहो तो कर सकते हो। एक्चुअली इसके जो ऑटो एडजस्टर है तो पूरे बेल्ट एक ही बेल्ट जो है वो सारे में लगी हुई है। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे ये क्रैंक की पुल्ली है, ये आपके डायनामो यानी अल्टरनेटर, और ऊपर में आप देख रहे हो वहाँ पे जो है आपके वाटर पंप की पुल्ली है वो, और ये है आपके एसी मोटर के। तो ये सारे बेल्ट जो है एक ही जगह से, एक ही बेल्ट यानी सब तरफ से कनेक्ट है। तो इस बेल्ट में हो ये रहा था कि जब इंजन स्टार्ट हो रही थी बड़ी सी चिकचिकाहट सी आवाज़ आ रही थी। तो इसकी जो प्रोसेस है रिप्लेस करने का किस तरह से मैं करूँगा ये आपको दिखाता हूँ। इसमें प्रॉब्लम यही था कि जब भी इंजन स्टार्ट हो रही थी तो चिकचिकाहट सी बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, और बेल्ट मैंने चेक किया तो मुझे भी बेल्ट में थोड़ी प्रॉब्लम दिख रही थी, तो मैं इसको रिप्लेस कर दूंगा। तो दिखाते हैं किस तरह से रिप्लेस करना है। तो अपने पास में जो है न्यू बेल्ट मैं लेकर आया हूँ, दिखा रहा हूँ। यहाँ पे एक 17 mm का आपको रिंग पाना चाहिए, और इसे अपने तरफ करोगे ना भाई, देख रहे हो, तो बेल्ट लूज हो जाएगी। ठीक है, जिस तरह से मैं कर रहा हूँ ऐसे नीचे की ओर करोगे बेल्ट लूज हो जाएगी। मैंने कहा था कि ऑटो एडजस्टर है, तो नीचे करके बेल्ट को उतार लेना है। इस तरह से नीचे से उतार के मैं इसको निकाल लिया, और ये देख लो इस तरह से आपको बेल्ट पूरे उतार लेना है। बेल्ट को मैंने अच्छे से उतार दे रहा हूँ। ये अपनी जो बेल्ट है वो देख रहे हो बेल्ट ख़राब हो गया था, तो इसमें चिकचिकाहट सी आवाज़ आ रही थी, तो मैं इसको रिप्लेस कर दे रहा हूँ। अब देख रहे हो कि बेल्ट अपनी जो है उतर गई है, और इसमें अब मुझे न्यू बेल्ट डालूँगा। इसके बेल्ट के जो नंबर होते हैं वो भी मैं दिखा देता हूँ क्या है। यहाँ आप देख रहे हो इस बेल्ट के जो नंबर है 5PK 1604। ठीक है, ये बेल्ट के नंबर है, तो मैं इसी को डालने वाला हूँ। ये अपने पास में न्यू बेल्ट है, और उसके जो खुले हुए बेल्ट ये पुराने वाले हैं जो डैमेज हो गई थी, बहुत सारा चिकचिकाहट सी आवाज़ आ रही थी, तो उसको मैं रिप्लेस कर रहा हूँ। ये अपना न्यू बेल्ट है। इसको लगाने का प्रोसेस भी वैसे ही है जैसे मैंने इसको उतारा, बहुत इजी है। अगर थोड़े से आप ट्रिक लगाओगे तो ये बेल्ट जो है इजीली सेट हो जाएगा। ठीक है, तो सेट करते हैं इसको। अब देख रहे हो पूरे बेल्ट को मैंने अच्छे से फंसा दिया फिर से। जो न्यू वाले बेल्ट थे यहाँ से पूरे अच्छे से मैंने इसको सेट कर दिया हूँ, और यहाँ पे थोड़ी सी बची हुई है इस जगह पे जिसे मुझे सेट करना है। तो इसके लिए करना ये पड़ेगा कि यहाँ पे थोड़ी सी बची हुई थी, इसको भी मैंने सेट कर दिया। ठीक है, बेल्ट का जो डिज़ाइन है वो आपका यहाँ से देख रहे हो, ये अल्टरनेटर है। अल्टरनेटर से होते हुए बेल्ट पुल्ली में आती है, और पुल्ली से इस तरह से घूम के क्रैंक में, और क्रैंक से सीधे चले जाती है आपके एसी वाले पंप। एसी वाले पंप से ऊपर की ओर लग कर आप देख रहे हो यहाँ पे वाटर पंप है, और वाटर पंप में जुड़ जाती है, और जुड़ने के बाद में वापस से आपके अल्टरनेटर में आती है, और अल्टरनेटर से घूम के पुल्ली पे। ठीक है, अगर आप इसे रॉन्ग तरीक़ा से लगाओगे ना तो होगा कि
बेल्ट सही से सेट नहीं होगा। इसकी जो तरीका ये है, बेल्ट की जो डिज़ाइन बनी हुई है इसी तरह से है और आपको भी इसी तरह से लगानी है। ये जो है एडजस्टर दिया हुआ रहता है, इससे आप इजली बेल्ट को लूज कर सकते हो और बेल्ट को निकाल सकते हो। एक बार मैं फिर से दिखा देता हूँ इसको लगा के। यहाँ पे देख रहे हो, इस तरह से पीछे की ओर करोगे तो अपने जो बेल्ट है आप देख रहे हो किस तरह से लूज हो गई। आप इसे छोड़ दोगे, ये ऑटोमेटिकली टाइट हो जाता है। पुराने वाले कारों में होता क्या था कि हम लोग बेल्ट टाइट करते थे, एडजस्टर दी हुई रहती थी, पर इसमें ऑटो एडजस्टर दिया हुआ है। बेल्ट जितने टाइट होने चाहिए प्रॉपरली वो खुद से टाइट हो जाएगा। इसमें मोटी सी स्प्रिंग लगी हुई रहती है जो बेल्ट को टाइट करके रखे रहती है। तो ये जो बेल्ट लगाने की जो तरीका था ये इसी तरह से है, ठीक है। ये हमारी छोटी सी जानकारी आप सबको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे इसी तरह के वीडियो के साथ में, तब तक के लिए आप सबको जय हिंद।